मैं लक्ष्मी मीडिया वेंचर्स और आप देख रहे हैं वॉइस टीवी खबर सबसे तेज। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कोमल गुप्ता। वॉइस टीवी पर आपका स्वागत है। वॉइस टीवी के खास कार्यक्रम आपकी आवाज में आज आपको दिखाएंगे आखिर किस तरह से नगर निगम और विधायक सांसद कराते हैं विकास कार्य। जहां विकास कार्यों की बेहद जरूरत है वहां की कोई जनप्रतिनिधि नहीं लेता और सब पास कॉलोनी मेन बाजार में सड़कों पर जरा से भी गड्ढे हो जाते हैं तो तुरंत नई सड़कें बनवा दी जाती हैं। आपकी आवाज में आज रीना खान पहुंची शहर की 2 जगहों पर। जी हां, शहर की पॉश कॉलोनी विभव नगर, जहां आप देख सकते हैं कि यह सड़कें जहां पर दूर दूर तक कोई गड्ढा नहीं दिखाई दे रहा, इसको नगर विधायक मनीष असीजा द्वारा बनवाया जा रहा है, जिसका विधिवत भूमि पूजन का कार्य शुरू करा दिया गया। विभव नगर की जितनी भी रोड हैं सब दोबारा से बनवाई जा रही हैं। अब हम आपको कुछ ऐसी जगहों पर ले जाते हैं जहां आप खुद देखकर कहेंगे कि शायद विभव नगर से ज्यादा इनको सड़कों की जरूरत है। जी हां, यह भी फिरोजाबाद के ही निवासी हैं, लेकिन इनकी सुनने वाला कोई नहीं है। इन लोगों को अपने घरों से भी निकलने में कई बार ये लोग सोचते हैं और कहीं गड्ढे में ना गिर जाएं। सड़क के नाम पर यहाँ पर कुछ भी नहीं है। नई आबादी में इस तरह के बहुत से इलाके हैं जहां पर लोग कीड़े मकोड़ों की तरह जिंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन इनकी सुध लेने वाला कोई भी नहीं है। आखिर कब तक यह लोग इस तरह से अपनी जिंदगी गुजारेंगे? वॉइस टीवी की संवाददाता रीना खान ने ऐसे ही कुछ इलाकों का जायजा लिया और लोगों से बात की। देखिए ये स्पेशल रिपोर्ट। इस वक्त हम खड़े हैं विभव नगर। जी हाँ, कल ही मनीष असीजा जी ने कुछ सड़कों का, जो कि कम सही है, मतलब कुछ गड्ढे हैं, उनका भूमि पूजन किया है, जो हम आपको दिखाते हैं। कुछ ऐसी सड़कें हैं जहां बिल्कुल ठीक ठाक सड़कें हैं, जिनको बनना नहीं चाहिए, वो काम चलाने वाली हैं। उन सड़कों का मनीष असीजा जी ने पूजन किया है, उनका शुभारंभ किया है और बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और कहीं पर ही ऐसी सड़कें हैं जहां पर किसी भी तरीके की सड़क नहीं है, गंदगी है, नालियां हैं, लोग चल नहीं पा रहे हैं वहां, लेकिन वहां नगर निगम और विधायक जी का कोई भी हस्तक्षेप नहीं है। ना कि सरकार कुछ कर रही वहां, ना ही प्रशासन कुछ कर रहा है, ना ही तो कोई वहां के बारे में सोच रहा। क्या वहां की कोई जनता नहीं है? क्या वहाँ की जनता को ये वोट नहीं देते हैं कि वहाँ की जनता के इनके लिए वोट नहीं करती है? जो कुछ यहाँ ऊंचे ऊंचे मकान हैं, इनकी वजह से ये बना रहे हैं यहाँ की सड़कें, या फिर कुछ और ही बात है, या फिर इनको वोटिंग ज़्यादा मिलती है यहाँ पर या नहीं मिलती? ऐसी सड़कें हैं जो काम चलाने के लायक हैं और अच्छे से लोग चल सकते हैं और चल भी रहे हैं काफ़ी तरीके से। यहाँ फिर भी दोबारा से सड़कें बनाई जा रही हैं, दोबारा से सड़कें बनाने का निर्माण किया जा रहा है। और जहाँ पूरी तरीके से कोई सड़क नहीं है, किसी भी तरीके से लोग कैसे चल रहे हैं, पानियों में से चल रहे हैं, पानी भरे हैं, नालियाँ नहीं हैं, लेकिन वहाँ तो ये लोग कुछ भी गौर नहीं कर रहे हैं। वहाँ तो सरकार का कुछ भी ध्यान नहीं है, वहाँ तो नगर निगम विधायक जी आँखें बंद करके बैठे हैं। ऐसा कब तक चलेगा? चलिए हम ले चलते हैं आपको ऐसी जगह, ऐसे क्षेत्र में जहां यहाँ से ज़्यादा वहाँ ज़रूरत है सड़कों की, वहाँ रोडों की ज़रूरत है, लेकिन वहाँ कोई भी नहीं देख रहा है। हम आपको ले चलते हैं वहाँ ऐसी जगहों पे जहाँ पर लोगों की हालत ख़राब है, लोग निकल नहीं पा रहे हैं, बच्चे नहीं निकल पा रहे हैं पूरी तरीके से। इस वक्त हम खड़े हैं हबीबगंज, जो कि एक ऐसा क्षेत्र है जहां नाली, सड़क और किसी भी तरीके की कोई गली नहीं है। बच्चे यहाँ पढ़ने वाले बच्चे जा रहे हैं तो नालियों में गिर रहे हैं, उनका यूनिफॉर्म खराब हो रहा है। और यहाँ गाड़ियाँ लोग इसलिए नहीं ले पा रहे हैं, पैदल अपना काम कर रहे हैं, ताकि यहाँ सड़कें नहीं है इसलिए लोग गाड़ियाँ नहीं खरीद पा रहे हैं। कुछ लोग यहाँ पर इतने गुस्सा, इतना दुखी मन है कि मनीष असीजा जी, हमारे विधायक जी, इनकी दर्द नहीं समझ रहे हैं, इनकी पीड़ा नहीं समझ रहे हैं, जबकि ये सब लोग सबसे आगे जाते हैं वोट डालने के लिए। लेकिन आज हमारे विधायक जी, नगर निगम और यहाँ तक कि सरकार भी पूरी तरीके से आंखें बंद करके बैठी है। यहाँ तक कि मुख्यमंत्री पूरी तरीके से। ठीक है, मैं आपसे कुछ लोगों का दर्द बयां करती हूँ अपने इसके माध्यम से। क्या नाम है आपका? संजीदा। यहाँ जो समस्या है वो आप अपनी समस्या बताइए। हमारी जो समस्या है, देखो अभी लड़का मर गया, मट्टी नहीं आई, वहाँ पर चौराहे पे रखी गई मट्टी, तब तक पानी भर रहा था, बहुत परेशान है, बच्चे गिर जाते हैं कीचड़ में और उनके ड्रेस खराब हो जाते हैं, सिन जाते, रिश्ते नहीं आते, मट्टियाँ नहीं आती। 30 साल से जो ऐसे ही है, हमको 30 साल हो गए, 30 साल हो गए हमें रहते हुए। 30 साल में सबकी समस्या सुनी जाएगी, पहले एक एक करके बोलिए आप लोग।
हमें 30 साल हो गए यहाँ रहते हुए, और देखो विधायक भी यहाँ पर आए थे, असीजा जी आए थे, क्या लगे हम। आपके विधायक कौन है? असीजा जी। अच्छा, आपने कभी शिकायती पत्र दिया? हाँ, बहुत बार गए हम लोग, पूरी गली गई भर के वहाँ पर। अच्छा, तो बस केवल आपको सुनवाई आश्वासन दे दिया, कोई काम नहीं किया? नहीं, कोई सुनवाई नहीं करी। नगर पालिका भी गए, वहाँ पे भी कह दिया कि आपका काम होगा, कुछ भी नहीं हुआ। और गली में भी घूम गए और जी कह रहे हैं क्या मानने, हमने के सारी गली का ठेका ले लिया, हम नहीं करा पाएंगे। अच्छा, हमारे विधायक जी हैं जो आपने वोट दिया था? हाँ, वोट नहीं देते। अच्छा, आपने जब उन्हें वोट दिया, लेकिन फिर भी आपसे क्या कह दिया कि हम नहीं करवा सकते, हमने ठेका नहीं लिया? गली में लेके आए थे लोग, गली में नहीं था, लोग क्या कह रहे हैं यहाँ पे कि हम नहीं कर पाएंगे। अच्छा, ये गली है, हम करवाएं। अच्छा, इतना पैसा नहीं है, हम नहीं संभाल पाएंगे। तो जो शासन के द्वारा पैसा आ रहा है प्रशासन के, वो कहाँ जा रहा है? जी कहते हैं कि हमें कुछ नहीं मिल रहा, पैसे ऐसे हमारे पास कुछ नहीं है। जी कहते हैं कुछ नहीं मिल रहा हमें, कुछ भी नहीं। देखिए कि कुछ लोग हैं यहाँ पर इस तरीके से कह रहे हैं कि आज इंसानियत के नाम पे, मानवता के नाम पे पूरी तरीके से शासन, पूरी तरीके से भ्रष्टाचार हो चुका है। उस बच्चे की, उस इंसान की मिट्टी तक नहीं आई यहाँ गली ना बनने के कारण। मैं मुख्यमंत्री और हमारे जो सदर विधायक जी से यही अपील करूंगी कि इनका दर्द समझें और इनका जो भी काम है वो करें, कि इनको जो पीड़ा है, ये भी जनता है आपकी, ये भी आपको वोट देते हैं, ना कि आप आज जो आप इस कुर्सी पर बैठे हो उनकी समस्या, लोगों की समस्या सुनने के लिए, ना कि लोगों को परेशान करने के लिए। जैसा कि अभी हमने आपको दिखाया कि कुछ ऐसी गलियां हैं, कुछ ऐसी सड़कें हैं जहां विधायक जी खुद दिन रात जाकर भूमि पूजन कर रहे हैं, और साथ ही जो गलियां बनी हुई हैं उसके बावजूद भी वो दोबारा उन गलियों को बनवा रहे हैं। लेकिन ऐसे ही कुछ ऐसे इलाके हैं जहां पर कोई गली ही नहीं है, जहां पर कोई नालियां ही नहीं है, उसके बावजूद भी लोग मनीष सिसोदिया और नगर निगम पूरी तरीके से आंख बंद करके बैठा है, देख ही नहीं रहा है कि यहाँ क्या जनता वोट नहीं देती है। कुछ गलियां हम आपको दिखाते हैं, देखिए ऐसी गलियां हैं जहां लोग निकल नहीं सकते हैं, और मैं खुद देखो बड़ी मुश्किल से निकल रही हूँ। आप लोग को कैमरे के सामने दिख ही रहा होगा कि जहां मतलब पूरी तरीके से रोड ही नहीं है, और मैं भी काफ़ी बुरी तरीके से निकल रही हूँ, आपको दिख रहा है। तो क्या यहाँ की जनता विधायक जी को वोट नहीं देती है? क्या यहाँ की जनता नहीं है? अरे विधायक जी को हम देते हैं वोट, हमने आपकी दिया वोट। आपकी समस्या सुनी जाएगी, और यहाँ की जनता बहुत आक्रोशित है, बहुत ज्यादा गुस्सा है, बहुत परेशान है। क्या है घरों में गाड़ी सब, किससे कही जाए इनकी समस्या? क्या यहाँ के वोटर इतने खराब हैं, या फिर यहाँ वोट नहीं मिलता है, या फिर जो बड़ी बड़ी ऐसी कॉलोनी है जहाँ पर गलियाँ बनी हुई हैं वहीं के लोग वोट देते हैं? क्या यहाँ की जनता नहीं देती है? यहाँ तो कुछ मुझे लग रहा है हमारे जो प्रधानमंत्री हैं वो स्वच्छ भारत का नारा लगाते हैं, लेकिन कुछ तरह से ये देखिए कहाँ, यहाँ जब सफाई तभी होगी ना जब यहाँ पर नालियाँ ही नहीं है, यहाँ सड़क ही नहीं है, यहाँ गली ही नहीं है, तो कहाँ से सफाई हो जाएगी? यहाँ देखिए कुछ एरिए हैं, पानी घरों के पानी नालियों के इस तरीके से निकल रहे हैं, और काफ़ी सारा लोगों को परेशानी होती है, लोग बीमार होते हैं। तो क्या फिर ये जो आयुष्मान कार्ड जो बना रहे हैं 5 लाख का, तो क्या इसी देखिए कुछ यहाँ कुछ छोटे छोटे बच्चे हैं जो विद्यालय जो स्कूल जाते हैं, और उन बच्चों को कितनी समस्या झेलने को पड़ती है, लेकिन हमारे प्रधानमंत्री तो भाई शिक्षा को इतना ज़्यादा महत्व दे रहे हैं, उसके बावजूद भी लोगों बच्चों की समस्या नहीं सुनी जा रही है। बेटा क्या नाम है आपका? सोनम। अच्छा, आप कौन सी क्लास में पढ़ते हो? यूकेजी। अच्छा, आप जब पढ़ने जाते हो तो यहाँ आप गिर जाते हो? दांत टूट गए थे हमारे, जो दांत टूट गए थे हमारे। हाँ, गिर गए थे। अच्छा, कभी आपके दांत भी टूट गए थे? हाँ, दांत टूटे जी। अच्छा, तो आपका यूनिफॉर्म भी खराब हो जाता होगा? जोर से बोलो। कपड़े खराब हो जाते हैं सारे हमारे। बोलो इसमें। हाँ, हो जाते हैं। हो जाते हैं। अच्छा, तो आपका स्कूल बैग भी कभी कभी गिर जाता होगा? हाँ, जोर से बोलो। कुछ ऐसे परिवार हैं, कुछ ऐसे घर हैं जहाँ पर लोगों की दुर्दशा, मुझे यहाँ देखकर भी एक हैरत हो रही है, एक दुख हो रहा है कि हमारे यहाँ पर इस तरीके का शासन चल रहा है, हमारा विधायकगढ़, हमारा नगर निगम इस तरीके से कार्य कर रहा है, लोगों की समस्या नहीं सुन रहा। जब वोट लेने आते हैं तो इनके आगे हाथ जोड़ते हैं, और आज लोगों के विचार क्या है, लोग परेशान कितने हैं, अंदर से कितने दुखद है, पीड़ित हैं। कुछ लोग बताइए, क्या नाम है आपका? राबिया।
हम इतने परेशान है कि हमारा आदमी लंगड़ा लूला है, हम इतने परेशान है, हमारा आदमी निकल नहीं पाता, फछाड़े खाता है साइकिल ले लेके। और इतनी समस्या हमारी खराब है, हमारे बच्ची के हमारे दांत टूट गए और लड़की हमारी गिर के आई थी और पढ़ने जाते हैं। और 8 दिन पहले बच्चा खत्म हो गया, लड़का जवान, एक बच्चे का बाप था, वो ऐसे फछाड़े खा के गिरा था। इसकी समस्या, इसकी ये बोल नहीं सकती, मिट्टी भी नहीं आई थी उसकी यहाँ पे। तो कभी आपने शिकायती पत्र दिया? हमने बहुत की थी पर हमारी कोई सुनवाई नहीं करता। वोट लेने के लिए अम्मा के, नानी के, बाजी के, आपा के, भाभी वोट लेने के हाथ जोड़ते हैं हमारे, और फिर भाई कोई सुनवाई नहीं होती हमारी। बुलाने जाओ कि भैया साहब हैं, कि भैया है नहीं है, अंदर बैठे रहते हैं। हम लोग सब लोग हुआ है, सब करके देख लिया। क्या नाम है आपका? मेरा नाम है सहाना। क्या समस्या है ये बताइए। समस्या ये है कि मलेरिया हो रहा है, डेंगू हो रहा है, बच्चों को गली नहीं बन रही, और मेंबर साहब हैं वो कोई वो नहीं लेते। सांस डकार जा तो मेंबर साहब धुतकार के भगा देते हैं, और सीजा जी के पास जा तो वहाँ पर भी झांसे हो रही। अब ये बताइए, यहाँ पर लड़कियों की ना शादियों के लिए कोई रिश्ते आ रहे। हमारी दादी 5 साल गिर के मर गई, रपट गई, कूलर टूट गया, खत्म हो गई। अब ये बताइए क्या करें हम? बच्चे स्कूल के लिए जा रहे हैं तो बच्चे कीचड़ में सन के आ जाते हैं, उनका भविष्य खराब हो रहा है। आप आगे चलिए, जरा आगे देखिए। यहाँ हमने काफी सारे ऐसे क्षेत्र देखे जहाँ गलियाँ नहीं है, नालियाँ नहीं है, और अभी हमने कुछ समय पहले आपको ऐसे क्षेत्र दिखाए जहाँ पूरी तरीके से नालियाँ हैं, सड़क है, उसके बाद भी मनीष ससीजा जी उस गलियों को दोबारा से बनवा रहे हैं, दोबारा से उसका भूमि पूजन करके निर्माण कराया जा रहा है। तो मैं बस इतना ही अपील करूंगी कि लोगों का दर्द समझें और लोगों की बात को समझें और लोगों के लिए यहाँ कार्य करें, ताकि लोग दोबारा से इस शासन प्रणाली पे विश्वास कर सकें। कैमरामैन सहयोगी विपिन राठौर के साथ मैं रीना खान, फिरोजाबाद से।